बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने आम तौर पर सुना होगा कि इंजन नॉकिंग करता है। अब इंजन नॉकिंग किस बला का नाम है, ये किस वक्त किस वजह से होता है, इसको ट्रेस कैसे किया जाता है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, जो मिक्सचर इनप्रॉपर तरीके से बर्न हो रहा है उसे कहते हैं नॉकिंग। एग्जॉस्ट वाल की तरफ से ज़्यादा कार्बन का बोर चैम्बर में गिर जाना जिससे फ्यूल वक्त से पहले जल जाए उसे कहते हैं नॉकिंग। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात कर अलावा हम जानेंगे कि नॉकिंग का अमल कैसे होता है और इसके क्या क्या रीज़न्स होते हैं। हम जानेंगे कि नॉकिंग और प्री इग्निशन में क्या फ़र्क है। और पहले सेंसर है जिसका मतलब है खटखटाना। तो नॉक सेंसर का बेसिकली काम होता है इंजन में होने वाली इनप्रॉपर वाइब्रेशन का पता लगाना, यानी नॉकिंग। अब नॉकिंग क्या चीज़ है, इसको समझने के लिए अब ये एनिमेशन देखें। दोस्तों, 4 स्ट्रोक इंजन में पहले स्ट्रोक को इनटेक स्ट्रोक कहते हैं, जिसमें पिस्टन फुल नीचे की तरफ जाता है और एयर फ्यूल का मिक्सचर सिलेंडर में भर जाता है। और दूसरे स्ट्रोक में पिस्टन एयर और फ्यूल के मिक्सचर को प्रेस करते हुए ऊपर की तरफ लाकर इकट्ठा कर देता है और पिस्टन के फुल ऊपर आते ही स्पार्क प्लग स्पार्क निकालता है और फ्यूल बर्न हो जाता है। यहाँ शुरू होता है थर्ड स्ट्रोक, जिसे पावर स्ट्रोक भी कहते हैं, और पिस्टन फिर से नीचे की तरफ जाता है और बर्न हुई गैसेस को सिलेंडर के अंदर भर लेता है, यानी एग्जॉस्ट गैसेस, वो गैसेस जिन्होंने साइलेंसर से बाहर निकलना होता है। और फिर शुरू होता है फोर्थ स्ट्रोक, जिसे एग्जॉस्ट स्ट्रोक भी कहते हैं, और पिस्टन ऊपर की तरफ आते हुए बर्न हुई गैसेस को धुएं की शक्ल में बाहर निकाल देता है। अब दोस्तों, यहाँ आप राइट साइड पे देखें तो तमाम मिक्सचर प्रॉपर तरीके से बर्न हो रहा है, और वहीं पे आप लेफ़्ट साइड पे देखें जो मिक्सचर इनप्रॉपर, उनमें लो ऑक्टेन फ्यूल की वजह से नॉकिंग का इशू आ जाता है, क्योंकि लो ऑक्टेन फ्यूल ज़्यादा जल्दी बर्न हो जाता है। दोस्तों, नंबर 2 में इंजन में सिलेंडर के अंदर ज़्यादा कार्बन जमा होने की वजह भी नॉकिंग का इशू बनती है, जिसकी मेन वजह लो क्वालिटी का फ्यूल होता है। नंबर 3 दोस्तों, लो क्वालिटी के स्पार्क प्लग की वजह से भी नॉकिंग का इशू आ जाता है। दोस्तों, इन वजूहात में अगर हम नंबर 4 की बात करें तो इसमें इंजेक्टर आ जाते हैं। टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से नॉकिंग का इशू आ जाया करता है। दोस्तों, नंबर 5 में वाल्व सीड्स का टेढ़ा होने का इनप्रॉपर होना नॉकिंग का इशू बनता है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको नॉकिंग सेंसर, प्री इग्निशन के बारे में काफ़ी हद तक जो मालूमात दी हैं वो आपको समझ आ चुकी होंगी, और तमाम सवालात के जवाबात भी आपको मिल चुके होंगे। दोस्तों, वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, और वीडियो देखने के बाद अगर आपको ये लगता है कि ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है या ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, अगर आप गाड़ियों से मुतल्लिक किसी भी किस्म के किसी इशू की कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में प्लीज़ सजेस्ट करें। अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।